गर्मियों में एसी चलाना आम बात है, लेकिन इसे गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो सेहत और बिजली दोनों का नुकसान हो सकता है। सबसे सही तापमान 24 डिग्री सेल्सियस होता है। इससे बिजली की बचत होती है और ये हमारे एनवायरनमेंट को भी ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता। एसी चलाते समय कमरे का दरवाजा और खिड़की बंद रखना जरूरी है, नहीं तो कूलिंग भी बेकार जाती है और बिल भी बढ़ता है। एसी के फिल्टर्स को समय समय पर साफ करना चाहिए। गंदे फिल्टर से एलर्जी, खांसी और स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है। पूरी रात एसी चलाने से डिहाइड्रेशन और थकान हो सकती है, इसलिए टाइमर लगाकर बंद करना ज्यादा अच्छा होता है। बाहर से आकर सीधा एसी के सामने मत बैठिए। अचानक तापमान बदलने से सर्दी या बॉडी पेन हो सकता है। ऐसे ही रोज की जिंदगी से जुड़े हेल्थ और साइंस फैक्ट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें चेकियर फैक्ट्स। सिर्फ 1 मिनट, जानकारी दमदार।